मॉर्निंग। देखिए पॉर्चुला का प्लांट है, ये शो फ्लावर पिंक वाला है। इसमें 4 शेड हमने ऐड किया है। ये देखिए पिंक वाला है, ये वाला पिंकिश वाइट है, मीन्स पिंक एंड वाइट शेड का है। दूसरा वाला उस साइड है, दिखाती हूँ। ये देखिए ये फुल वाइट वाला है, फ्लावर भी बहुत बड़ा बड़ा आ रहा है इसका। देखिए कलियाँ है, ये दोपहर को खिलेंगे। और एक है येलो शेड का। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं, बाय।